नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल ब्लॉग डायरीज़ में। मैं आपका दोस्त, आपका मित्र प्रभाकर सिंह। आज हम लोग अपने गांव में हैं और यहाँ हमने करीब साल डेढ़ साल के अंदर में कुछ पौधे लगाए थे जिनमें फ्रूटिंग शुरू हुई है। मैं आपको दिखाना चाह रहा था। देखिए, लीची का बहुत छोटा सा पेड़ है, आप देख सकें अगर, इसमें छोटी छोटी लीचियाँ हो गई हैं, ये देख सकते हैं आप। और ऐसे ही हमने और बहुत पेड़ लगाए थे, आम के, अमरूद के। देखिए, आम का एक पेड़ दिखाता हूँ, ये 2 साल का पेड़ है। इसका ब्रीड है सुकुल सिपिया, ये आप देख सकते हैं। देखिए, कल मैं बाकी आपको और पेड़ दिखाऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।